हेलो यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप लोग। और बहुत टाइम बाद हमारा ये वीडियो आ रहा है। ज़रा सा बीच में थोड़ा सा लाइफ में पंगा चल रहा था। अब बाकी सब क्लियर है। तो ये वीडियो आज बन गई है हमारी यज़दी बाइक पर। और यहाँ पर देखो आप, चेक इन अभियान चल रहा है यहाँ पर। और तो आज हमारी ये यज़दी कंप्लीट हुई है। और आज इसकी एक ट्रिप ले रहा हूँ मैं, छोटा सा ऊपर तक का घूमने जा रहा हूँ इससे। और फिर आपको दिखाता हूँ बाइक की कैसी बनी है। आपने इससे पहले वाला पार्ट देखा होगा जिसमें मैंने बाइक को खोलते हुए वीडियो बनाई थी इसकी, जब मैं इसको रिस्टोरिंग के लिए खोल रहा था। और अब ये बन चुकी है। और इसमें बस एक चीज़ की दिक्कत हुई है कि मेरे पास जब ये रिस्टोर हो रही थी तो उस टाइम की मेरे पास से वीडियो सब मिस हो गई हैं। और मतलब ये बताऊं तो मेरा कहीं मेमोरी कार्ड शायद खो गया है, मुझे मिल नहीं रहा है। तो उसमें सारी वीडियो थी मेरी रिस्टोरिंग की। और अभी ये वीडियो आई है तो थोड़ा सा इसको ट्राई मारना आया था इसकी ऊपर तक ऐसी। तो थोड़ा 2-3 किलोमीटर का इससे राउंड मारना आया था, ताकि इससे पता चल जाए कि इसमें कुछ रह तो नहीं गया है। बाकी बाइक बहुत बढ़िया चल रही है और बाइक चलाने में बहुत मज़ा भी आ रहा है। और इससे बहुत ज़्यादा लोगों का रिएक्शन मिलता है। लोग उसको देखते बहुत हैं क्योंकि इसकी साउंड थोड़ी सी लाउड है और अच्छी लगती है। तो लोग विंटेज बाइक को देखते भी वैसे बहुत हैं। तो अभी चलते हैं कोई खाली जगह पर, कहीं पर ऐसी जगह पर जाकर हम आपको बाइक दिखा सकते हैं। तो ये रही हमारी बाइक। बाकी इसको मैं स्टार्ट करके अभी आपको दिखा देता हूँ। Those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Now with you, now with you, I'm with you. This high.
बता देता हूँ कि हमने गाड़ी में क्या क्या चेंज करा है और क्या क्या पेंट करा है और क्या क्या चीज़ें हमने निकल पॉलिश करवाई है। टैंक पेंट है और ये हमारे पैनल पेंट हैं और बाकी ये हमने निकल पॉलिश करवा रखा है। ये भी निकल पॉलिश है। बाकी अभी इसमें भी ख़राब हो गए थे तो ये भी हमने नए पड़वाए हैं। रिम और ये रिम स्पॉक्स ये सब निकल हुए हैं। ये निकल हुआ है और अगला टायर नया डाला है। बाकी मडगार्ड हमारा पेंट है और ये किसमें ये निकल है। ये कवर निकल है, एक निकल हुई है, ये कवर निकल हुआ है और क्या होना एग्जॉस्ट का बेंड पाइप ये निकल है। इस पे पेंट है, इस पे पेंट है और ये पीछे का स्पॉक भी देख लीजिए। ये भी हमारा निकल क्रोम का इसमें काम हुआ है। ये हमारा पीछे का बिल और इसमें एरिया जो है ये नई डाली हुई है। ये पीछे का सपोर्टर भी निकल है। ढक्कन की जो निकल है, हमारा हैंडल निकल है। हमने इसमें लोगो जो है वो नए लगाए हैं। गाड़ी के मंजरान पे ये नई लगी है। तो गाड़ी कैसी बनी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आपको भी गाड़ी बनवानी है तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पर, नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन पर, तो फॉलो कर मुझे मैसेज कर सकते हैं कितना बजट इसका बैठा है और क्या प्राइस इसकी। 4-5 YAZDI और जावा और बनाई थी जिसकी मैं फ़ोटो डाल रहा हूँ। देखिए आप लास्ट में फ़ोटो देख लेना, तो वो भी हमने ही बनाई है। और बाकी अगर कुछ पूछना हो, कुछ बताना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना और लाइक करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। ओके, बाय बाय।